वेलकम बैक द न्यू व्लॉग। आप सब लोग ठीक हो। ये हमारे पास फिर आए हैं इसरा और ये जिम्मल। ये मोबाइल मांग रही थी, पहले मैंने कहा इसके पापा लेके गए थे, अब मोबाइल आ गए तो ये दोनों ही खेल रहे हैं। सर के ऊपर चेयर उठाई है, अंडे अंडे कई जा रहे हैं बोल रहे हैं। तो बारिश हो रही है, बात नहीं आ रही। चलो मोटो नीचे, बारिश आ रही है। चलो इसरा बारिश तेज़ हो रही है। चलो तो ये बारिश आज फिर लगी है, तीसरा दिन है बारिश का। तो ये देखें हमने फिर इनको ऊपर ही रखा हुआ। आज मैं गया था, मैं हॉस्पिटल गए थे हम, तो इसी वजह से लोग फिर स्टार्ट किया हमने। तो बारिश के रास्ते में बहुत ज़्यादा गीले हो गए थे, बिल्कुल गीले थे। इतनी तेज़ बारिश थी, इतनी तेज़ बारिश थी, इतनी तेज़ हम सारे गीले हो गए थे। ये पैरेट भी कह रहा है कि ऊपर भी हमने डाल दिया है, बर्ड के ऊपर, रैबिट के ऊपर भी डाल दिया है। मुर्गे ने आज ही अंडा दिया है एक, काफ़ी 3-4 दिनों के बाद। तो अभी अंडा हम नीचे ले गए हैं, तो ये भी अंदर ही है। वैसे इनको भी खाना खुना वगैरह डाल दी है। आज के लिए भी छोटा सा ब्लॉग ही पड़े, क्योंकि बारिश सुबह की लगी है, बारिश हटने का नाम नहीं ले रही। तो अब इनका मैं देख रहा हूँ। ये नीचे नहीं आ रही है, देखें ज़रा, बारिश में नहा रहे हैं बस। मोटो बुखार चढ़ जाएगा, आजा इस तरह, इधर आ जाओ, इधर बैठ जाओ। आज बारिश आ रही, चलो मैं आपकी चेयर उधर रख दूँ, आ जाओ। चलो बारिश आ रही, गीली हो गई है ये देखें। चलो मोटो इधर बैठा, मैं उसके भी लेके आता हूँ। सरा उधर आ, गीला हो गया सारा, बारिश तेज़ हो रही है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, वो है वो उसके पास, जिम्मल के पास। अच्छा 1 मिनट रुक जाओ, दिखाओ। ये सब देते हैं हमने, चेयर वगैरह साफ कर। अब तो इनके ऊपर बैठ जाओ। तो आज के लिए इतने ब्लॉग बनाएंगे। तो अगर आप चैनल को नए, आपने लाइक वगैरह सब्सक्राइब वगैरह लाजमी करें। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।